क्रिस्पी टेस्टी फ्रेंच फ्राइज खाना तो सबको पसंद है, बट क्या फ्रेंच फ्राइज की कंट्री ऑफ ओरिजिन पता है? मतलब कौन से देश के है ये डिश? आप अब सोच रहे होंगे कि यार ये कैसा सवाल है, फ्रेंच फ्राइज है तो फ्रांस का ही डिश होगा। जी नहीं। नॉर्थ बेल्जियम के गांव में सर्दी के कारण नदियां जम जाने की वजह से गांव के लोग मछली के बदले आलू को फ्राई करके खाते थे। और बेल्जियम में मेन लोकल लैंग्वेज फ्रेंच होने की वजह से ये डिश के नाम वहाँ के अमेरिकन सोल्जर्स जो वर्ल्ड वॉर 1 के दौरान कैंपिंग करते थे उन्होंने फ्रेंच फ्राइज रख दिया। तो हो गाइस, हमेशा नाम पे ही मत जाना, नाम के पीछे भी राज छुपा होता है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।